नेजल पॉलिप के ऐसे केसेस में जहां पेशेंट को बहुत ज्यादा छींकें आती हैं, रात में उसकी नाक बिल्कुल बंद हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है और आपको स्मेल आनी भी बंद हो गई है, किसी भी चीज की स्मेल आपको नहीं आ रही है, सर में दर्द रहता है, तो ऐसे सब केसेस में होम्योपैथी की दवा लेमना माइनर बहुत अच्छा काम करती है। लेमना माइनर आप 30 पोटेंसी में ले सकते हैं, 2-2 बूंद डायरेक्टली जीभ पे दिन में 2 बार। जितना हो सके अच्छे रिजल्ट के लिए हमेशा डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं या हमारे क्लिनिक पर विजिट भी कर सकते हैं। क्लिनिक का एड्रेस है डॉक्टर सोनिया नैन होम्योपैथी स्किन केयर एंड फिजियोथेरेपी क्लिनिक, अपोजिट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हुड्डा रोड, कैथल।